आ गए हम सोफिया सेंट्रल स्टेशन, जहां से हमें टिकट मिलेगी इस्तांबुल के लिए। अब हम आ गए हैं टिकट काउंटर पे। ये इस्तांबुल के लिए जो टिकट लेनी है वो काउंटर नंबर 23 से मिलेगी। सो हियर वी गो। Get ticket for Sofia to Istanbul. ये मिल गई हमारी टिकट्स। सोफिया से ट्रेन निकलेगी और हलाकली तक जाएगी। और ये 2 टिकट्स हैं, जिसमें से कि ये 2 टिकट्स हैं। इसका प्राइस देख सकते हैं 21 यूरो। और अगर आपको स्लीपर बोगी चाहिए उसके लिए स्पेशल रिजर्वेशन कराना होता है, जिसके लिए अलग से आपको 30 यूरो एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। ठीक, आप दे सकते हैं डबल सीटर के लिए, स्लीपर बोगी के लिए। सो आपका टोटल हो जाता है 21 यूरो प्लस 21 यूरो प्लस 30 यूरो। तो अब चलते हैं कि कौन से स्टेशन पे ट्रेन लगी हुई है। और यहाँ पे हम देख सकते हैं अपनी ट्रेन की टाइमिंग एंड प्लेटफॉर्म नंबर। सो हमारी ट्रेन जो है वो 6:40 को है और प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे। तो चलते हैं प्लेटफॉर्म की तरफ। और ये रहा प्लेटफॉर्म नंबर 1। हाय, just met a friend. Yes, my friend. Where are you going? We are going to Yes, Istanbul. yes, yes. Very good Bulgaria. Yeah. Yes. तो अभी मैं एक बंदे से मिली, वो उसका कहना था कि लाइक ये टिकटॉक है। तो मैंने बताया कि नहीं, ये यूट्यूब के लिए है। सो ही वाज लाइक ओके, मैं इंडियन व्यूअर्स को हाई बोल देता हूँ। आई वाज लाइक ओके। तो अब हम अपनी ट्रेन ढूंढेंगे। टीटी खुद ही हमें लेके जा रहे हैं। मौसम काफ़ी अच्छा लगता है, बारिश होने वाली है। ओके, सो ये ट्रेन है इस तरह की। हम चल रहे हैं फर्स्ट क्लास में। सो ये कुछ इस तरह का दिखता है इसका फर्स्ट क्लास, जिसका स्पेस काफ़ी सही है। यहाँ पे हमने अपने बैग्स एंड लगेजेस रख दिए हैं। अरे वाह, वॉश बेसिन भी है। और इसके नीचे रहा डस्टबिन, मिरर, एक टॉवल और ये 2 ब्लैंकेट्स भी मिले हैं। ये दोनों सीट्स, एक ऊपर के सीट्स और ये नीचे के सीट्स। सो स्लीपर में आपको 2 सीट्स मिलते हैं और काफ़ी अच्छा है। देखते हैं इसमें क्या है। वाओ, एक फ्रिज भी है और फ्रिज के अंदर है ये 2 पानी और कुछ स्नैक्स। नॉट बैड। एक छोटा ओवन भी रहता तो कितना अच्छा होता। ये कुछ स्टोरेज रखने के लिए। सो मिला जुला के काफ़ी सही है। यहाँ पे आप अपने कपड़े टांग सकते हैं। और ये मिरर रहा जो कि काफ़ी क्लीन दिख रहा है। एंड मैं आपको यहाँ से इसका बाथरूम भी दिखा दूँ। वैसे ये क्या है, ये बेडशीट है आई गेस। ये बेडशीट और ये रहा ब्लैंकेट। नाइस। ये रहा वॉशरूम। जो कि थोड़ा स्मेल कर रहा है। मैं दूर से ही दिखाऊंगी क्योंकि मुझे काफ़ी स्मेल आ रही है। बाथरूम साफ तो है बट स्मेलिंग है। स्मेल का कुछ करना चाहिए इन्हें। और ये हैंड वॉश। राहत की बात ये है कि एसी ऑन कर दिया गया है। हालांकि अभी ट्रेन स्टार्ट नहीं हुई है बट दैट्स अ गुड थिंग। थोड़ा गर्म टाइप से हो रहा था। अच्छा, अभी मुझे पता चला कि पिलो यहाँ पर रखा हुआ है। ये देख रहे हैं, ये हाँ, ये पिलो है और इसका पिलो आई गेस इसके अंदर रखा होगा। तो बहुत सही है यार ये ट्रेन। एक छोटा सा रूम जैसा।
और यहाँ सॉकेट, कुछ अगर आपको चार्ज करना है तो। हाँ, ये ट्रेन की विंडोज़ आई गेस यहीं से खुलती है। एक बार मैंने ट्राई किया था खोलना। हाँ, ये टूटेगा नहीं ना। हाँ, ये इतना खुल गया। वैसे मैं वापस इसे बंद ही कर देती हूँ क्योंकि एसी चल रहा है और सारा कूलिंग बाहर चला जाएगा। अब वेट करते हैं ट्रेन के चलने का। अभी भी टाइम है 6:40 में ट्रेन खुलने की, 6:45 हो चुके हैं। अब देखते हैं कब खुलेगी। वैसे तो यहाँ पे हर चीज़ टाइम पे होता है, बट देखते हैं, टैक्सी 5-10 मिनट आगे पीछे चल सकता है। अपने इंडिया में तो इससे ज़्यादा होता है। ये हमारे सामने वाली ट्रेन चल पड़ी। क्या आपको भी ऐसा लगता है जब सामने वाली ट्रेन चलती है तो कंफ्यूज आते हैं कि हमारी चल रही है सामने वाले की? मैं तो अक्सर कंफ्यूज हो जाती हूँ। अगर आप भी मेरी तरह होते हैं तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। टिकट्स चेक हो रही हैं। अभी हुआ क्या था, हमारे टिकट्स के साथ साथ हमारे पासपोर्ट चेक हुए और हमें एक फॉर्म दिया गया जिसमें हमें अपने नाम और जो भी नाम पासपोर्ट पे आपका मेंशन है वो पूरा नाम और फ़ोन नंबर देना है। फ़ोन नंबर ही था कि पासपोर्ट नंबर भी देना था? पासपोर्ट नंबर देना था, सॉरी। तो अपने नाम और पासपोर्ट नंबर देना है। वैसे भी आप कंट्री के बाहर कहीं भी ट्रैवल करें, लाइक जहाँ भी जा रहे, पासपोर्ट हमेशा साथ में रखना चाहिए। ये मैंने चीज़ सीखी है कि पासपोर्ट, आईडी कार्ड हमेशा अपने साथ रखना चाहिए। लाइक अगर आप वहाँ पहुँच गए, वहाँ पहुँच के कहीं और घूमने निकल रहे हैं, तभी पासपोर्ट साथ में लेके चलना चाहिए। हमारा एक बार ऐसा ही हुआ था। हम क्रोएशिया में घूम रहे थे और विद इन अ सिटी ही कहीं ट्रैवल कर रहे थे, तो बीच में कुछ इंस्पेक्शन हुआ। वहाँ पे कोई लोकल बॉर्डर था दूसरी कंट्री से लगा हुआ वहाँ पे, तो एज अ सिक्योरिटी हमारे पासपोर्ट चेक हुए कि अगर हम लोकल नहीं है तो फिर पासपोर्ट चेक किया गया और 10 मिनट लगा। तो जब भी आप कंट्री में कहीं भी आप ट्रैवल कर रहे हैं, आउटसाइड कंट्री, उसमें कहीं भी ट्रैवल कर रहे हैं, तो पासपोर्ट हमेशा अपने साथ रखें। सो फाइनली हमारी ट्रेन स्टार्ट हो गई। ये वे टू इस्तांबुल। सो ट्रेन तो स्टार्ट हो चुकी है, बट ट्रेन 15 मिनट लेट स्टार्ट हुई है। ट्रेन का टाइमिंग था 6:40 और स्टार्ट हुई है 6:55 में। सो 15 मिनट का डिले हुआ है, बट दैट्स ओके। मौसम भी काफ़ी अच्छा है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। 15 मिनट इंडियंस के लिए बहुत ज़्यादा नहीं है, क्योंकि हम इससे ज़्यादा वेट करते हैं ट्रेन्स के लिए। अब देखते हैं ये सीट्स बेड कैसे बनते हैं। थोड़ा सा फोर्स लगाया, ये हमारा फर्स्ट बेड। कूल ना? ये है बेड और ये हमारे बेडशीट्स। कि अब इसके ऊपर जो है ये कैसे होगा, इसे मुझे लगता है कि यहाँ से शायद ये इसके लिए पुल करने के लिए। बिस्मिल्लाह। तो ये दूसरा बेड कुछ इस तरह से। वैसे आप अकेले भी मैनेज कर सकते हैं, मुझे तो किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं पड़ी। और सेकंड आप पिलो देख सकते हैं वहाँ पर है। तो ये रहा हमारा बेड, ये फर्स्ट बेड और ये सेकंड बेड। सो ये ट्रेन जिसमें हम हैं फर्स्ट क्लास में, जिसमें हमें 2 स्लीपर बेड मिले हैं, प्राइवेट केबिन है और जितनी सारी एमिनिटीज़ हमें मिली है, और ये सब अब सिर्फ इंडियन रुपीज़ में अगर कैलकुलेट करें तो सिर्फ 3000, जो कि बेस्ट है। ऐसा तो इंडिया में भी नहीं मिलेगा। तो 3000 में आपको जो भी कुछ मिल रहा है ये बहुत ज़्यादा है और मुझे ये बहुत पसंद आया रियली। सो अभी बज रहे हैं रात के 12:15 और हम लोग ऑलमोस्ट बॉर्डर पे पहुंच चुके हैं। और अभी आके हमारा पासपोर्ट चेक किया गया है। एक ऑफिसर आए और हमारा पासपोर्ट लेके गए। आई होप वो वापस आए। सो या और इसके थोड़ी देर बाद हमारा लगेज स्कैन होगा। सो लेट्स सी। और अभी बज रहे हैं 12:30, यानी 15 मिनट के बाद ही हमें
हमारा पासपोर्ट वापस मिल गया। सो अब देखते हैं कि लगेज स्कैन कितने देर बाद होता है। तो अभी रात के 1:30 बज रहे हैं। हमारी ट्रेन जो अगेन रुकी थी 1 बजे लगेज स्कैन होने के लिए। आप देख सकते हैं पीछे हमारा लगेज स्कैन हुआ है और पासपोर्ट भी अगेन चेक हुआ। आई मीन पहले वीज़ा चेक हुआ और उसके बाद यहाँ पे लगेज स्कैन हुआ और लगेज स्कैन हो चुका है। बट अभी देख सकते हैं कि सारे पैसेंजर्स नहीं जा रहे ट्रेन के अंदर बिकॉज अभी सबका चेक नहीं हुआ है। तो सबका हो जाएगा, उसके बाद ही हम ट्रेन में वापस जा सकते हैं। सो लेट्स सी, हाफ एन आवर तो अभी हो चुका है। मुझे लगता है 10 से 15 मिनट के बाद सब कुछ ऑलमोस्ट डन हो जाएगा। सो फाइनली हम लोग अंदर आ गए। हाफ एन आवर और लगा, यानी कि मुझे लगता है कि पूरा का पूरा 1 घंटा लगता है बॉर्डर कंट्रोल पे। आपका जो भी पासपोर्ट रीचेक हुआ, आई मीन वीज़ा चेक हुआ और जो लगेज चेक हुआ उसमें 1 आवर पूरा लग गया। तो लेट्स सी, अब तो ट्रेन खुलेगी और हम लोग पहुँचेंगे सुबह 6:30 बजे। एंड फाइनली अब मैं सो सकती हूँ। तो मिलते हैं कल। गुड नाइट। जिस स्टेशन में मैं उतरी हूँ वो है हलकली और हलकली भी इस्तांबुल में ही आता है। बट ये 26 किलोमीटर अवे है मेन सेंटर से। तो अगर आपको मेन सेंटर पे जाना है तो यहाँ से आप कोई पब्लिक ट्रांसपोर्ट ले सकते हैं या टैक्सी से भी जा सकते हैं। एंड मैं यहाँ पे बस और ट्रेन दोनों से आ चुकी हूँ। तो अगर मैं बस से कंपेयर करूँ इस सफ़र को और ट्रेन से कंपेयर करूँ तो यही है कि बस से आपका कॉस्टिंग कम होता है, जहाँ पे बस से आपको लगते हैं 2000, ट्रेन से लगते हैं अप्रॉक्स 3000। और बस से टाइमिंग आपका कम हो जाता है, जहाँ की बस से लगते हैं आपको 8 घंटे और ट्रेन से लगते हैं 12 घंटे। एंड बस आपको मेन सेंटर पे जाता है और ट्रेन आपको हलकली तक जाता है। तो ये डिफरेंस है। बट फिर भी मुझे चूज़ करना हुआ तो मैं ट्रेन पे ही चूज़ करूँगी बिकॉज जो कंफर्ट लेवल आपको मिलता है वो बस में बिल्कुल नहीं मिलता है। तो सिर्फ कंफर्ट की वजह से मैं सबको इग्नोर करके और मैं ट्रेन को चूज़ करूँगी। एक और ज़रूरी इन्फॉर्मेशन देनी है आपको जो आपको कहीं पे नहीं मिलेगी। वो ये कि अगर सेम ट्रेन आपको इस्तांबुल से सोफिया आने के लिए लेनी है तो आपको यहाँ मरमरी स्टेशन आना होगा। ये हलकली से नहीं मिलेगी आपको। मरमरी स्टेशन कुछ ऐसा दिखता है और यहाँ से आपको टिकट मिल जाएगी सोफिया से इस्तांबुल जाने के लिए। और ये रहा प्राइस चार्ट कि आपको कितना टिकट लगेगा सोफिया से वापस इस्तांबुल जाने के लिए। और ये आपको ईज़िली स्टेशन पे पता नहीं चलेगा बिकॉज़ वहाँ पे मोस्टली लोग इंग्लिश नहीं बोल पाते हैं। सो किसी तरह हमने बहुत पता लगाया और हमें पता चला, तो ये इन्फॉर्मेशन हमने आपके साथ शेयर किया। और अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया जैसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। एंड मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए दिलचस्प सफ़र के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।